फाइनली फ्रेंड, ये है रॉयल एनफील्ड की रिबॉन क्लासिक और ये है गाड़ी ओनर। भाई गाड़ी को स्टार्ट करना। इसमें आ रहा है एक साउंड, आपको सुनाते हैं। आप सुन रहे हैं ये साउंड? इस साउंड को ख़त्म करते हैं भाई की प्रॉब्लम को। आवाज़ इसकी ख़त्म कर दी, आपको चेक कराते हैं। भाई करना गाड़ी स्टार्ट। हाँ भाई, आवाज़ ख़त्म होगी गाड़ी में जो आ रही थी? आवाज़ भी खत्म हो गई और मेरा एक्सपीरियंस जो रहता है हमेशा नया रहता है। हर बार हाँ, कुछ ना कुछ जो भी चीज़ें होती हैं सारी रिजॉल्व होती हैं, सॉल्व होती हैं बड़ी अच्छी तरीके से। काम कैसा लगा भाई आपको? आपको तो हर बार का पता है, कभी भी आते हैं तो सिर्फ संतुष्टि होके जाते हैं। चलो। क्योंकि ऐसा नहीं है कि नाराज़गी या ऐसा कुछ होके गया हो, हमेशा संतुष्टि के साथ। चलो, भाई की गाड़ी की प्रॉब्लम सॉल्व कर दी है। बाकी फिर मिलते हैं दोस्तों आपसे फिर एक नई वीडियो के साथ। धन्यवाद दोस्तों।